जी अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास आज एक शर्ट आया हुआ है, नोकिया 110 मॉडल है। मसला इसका ये है कि इसको चार्जिंग में लगाते हैं तो 4-5 सेकंड के बाद इसके अंदर एक ऑप्शन आ जाती है। मैं आपको मोबाइल ऑन करके चेक करवाता हूँ कि क्या मसला है इसका। चार्जिंग पे लगाता हूँ तो देखना 4-5 सेकंड के बाद इसके ऊपर एक ऑप्शन आएगा। ये देखिए आप, बैटरी फॉर अनप्लग चार्जर, तो ये ऑप्शन इसमें बार बार 4-5 सेकंड के बाद आ जाता है। तो आपके पास भी ऐसे मोबाइल आ सकता है, कोई कस्टमर ले आता है नोकिया 110, 130, 105, किसी मोबाइल में भी ये मसला हो सकता है। तो इसको कैसे ठीक करना है और इसका हल क्या है, मैं आपको आज एक जंपर के ज़रिए इसका हल बताऊंगा। सिर्फ एक जंपर आप लगाएंगे तो इसका मसला जब वो हल हो जाएगा, आपको एसी वगैरह चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आपने बहुत सारी वीडियो और भी देखी होंगी जिसके अंदर इसकी एसी वगैरह चेंज कर दी जाती है। बाद दफ़ा ऐसा होता है कि फिर इस तरह की एसी जो है वो मिलती भी नहीं, और जो बंदा नया है उससे फिर उस आईसी की फ़िटिंग भी नहीं होती। जो मैं आज आपको तरीका बताऊंगा, इस तरीके से आप इसका हल निकलवा सकते हैं। तो आपने करना क्या, सिंपल एक जंपर वायर लेनी है इस तरह की। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कहाँ से आपने जंपर करना है इसको। तो यहाँ से आपने जंपर करना है। ये आईसी के साथ एक छोटा सा रजिस्टर लगा हुआ ब्लैक कलर का, यहाँ से आपने इसको जंपर करना है यहाँ तक। अभी मैं आपको जंपर लगा के भी दिखाता हूँ। तो इतना सा जंपर करना है आपने बस। अभी मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ कि कहाँ लगाया मैंने जंपर। तो ये इस तरह के एक जंपर लगा देना है आपने, यहाँ से यहाँ तक। तो आपका जो मसला है वो हल हो जाएगा। अभी मैं उसको चार्जिंग पे लगा के आपको चेक करवाता हूँ मोबाइल। तो अब आप देखना ये चार्जर कर रहा है चार्जिंग। थोड़ा वेट करेंगे 5-6 सेकंड, देखते हैं कि दोबारा तो वो मसला नहीं आ रहा। तो आप देख सकते हैं कि तकरीबन 5-6 सेकंड से ऊपर हो गए, दोबारा वो मसला वो ऑप्शन नहीं आ रहा। अगर आपके पास भी ऐसा कोई मोबाइल आता तो आप उसका भी ऐसे ही हल निकलवा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया।